स्टूडेंट, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट, आप अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम आयशा और मैं एमएस ऑफिस का कोर्स कर रही हूँ और ये मेरा पहला टेस्ट होगा है। जी आयशा, आपसे एक सवाल भी पूछा जाएगा कि कीबोर्ड की कीज़ की कितनी कैटेगरीज हैं। कीबोर्ड की कीज की 7 कैटेगरीज है। जी अब आप टाइपिंग स्टार्ट करें। जी आपकी 53 स्पीड आई है, सो आपके 25 नंबर है। थैंक यू।